गाइस, मैं हूं अंकित। तो यार आप लोगों का काफी टाइम से कमेंट आ रहा था हमारी फाट प्रैंक वाली वीडियो पर कि पार्ट 2 के लिए। और साथ ही साथ गाइस आप लोग काफी ज्यादा एंटरटेन भी हो रहे थे उस वीडियो को देखकर, और काफी ज्यादा लाइक्स भी हमें मिल रहे थे। तो गाइस इसीलिए हम पार्ट 2 फाट प्रैंक का लेकर आ चुके हैं। और गाइस अगर आप लोगों ने अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो गाइस अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और गाइस साथ ही साथ अगर जिसने पार्ट 1 नहीं देखा उन लोगों के लिए हम कमेंट सेक्शन में पार्ट 1 का लिंक शेयर कर देंगे, तो उसको भी उस वीडियो को देखना मत भूलना। और साथ ही साथ गाइस कमेंट जरूर करते रहना कि आपको ये वीडियो कैसी लग रही है। अब मिलते हैं वीडियो के आखिरी में। Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no. तो गाइज आई होप कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। और साथ ही साथ अगर पसंद आई है तो अपने ग्रुप्स और अपने फ्रेंड्स के साथ में ये शेयर जरूर से कर देना। और इस वीडियो को हम यहीं पर एंड करते हैं। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।